और अब खबर मध्य प्रदेश के डिंडौरी जिले से, जहां पर एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है। यहां पर गुरुवार रात से अचानक एक तेज और रहस्यमयी आवाज सुनाई दे रही है, जिसके बाद से लोग दहशत में हैं। ये आवाज किसकी है, कहां से आ रही है, क्यों आ रही है, इसकी पुष्टि अब तक नहीं हुई। लेकिन ग्रामीणों और आसपास के लोग इस आवाज को सुनने के लिए जरूर यहां पहुंच रहे हैं। बताया जा रहा है कि गांव के आसपास के लोगों ने आवाज सुनने की पुष्टि भी की है और दावा कर रहे हैं कि रात 3 बजे से कुछ अजीबोगरीब आवाज यहां सुनाई दे रही है। रहस्यमयी आवाज की खबर भी दूर दूर तक फैल रही है और जो भी ये सुन रहा है वो इसे सुनने के लिए यहाँ पर पहुंच रहा है। जरा सुनाते हैं आप। समझ गए? यहाँ जब वहाँ हम घुस के देखे तो वहाँ तो मेंढक की आवाज बंद हो जाती है, वो चक्की की आवाज भी बंद हो जाती है। अब हम उसको क्या समझ लें? तो अपन अभी क्लियर नहीं कह सकते मेंढक की है कि कह सकते, मेंढक भी नहीं कह सकते ना, उसको भी नहीं। अच्छा, भूत प्रेत बाधा वगैरह कुछ ऐसा लग रहा है क्या? भूत प्रेत बाधा है। अब भाई ये हमारे ठाकुर देव महाराज सामने बैठा है तो भूत प्रेत वाला तो जगह है ही है, सीधी बात है।